टिब्बी कस्बे में बीती रात एवं सुबह हुई बारिश से मौसम खुशनुमा हो गया है। रात भर से सुबह तक रहकर हल्की बारिश का दौर जारी रहा। टिब्बी व आसपास के गांवों में 3 से 5 इंच बारिश हुई है और बरसात से आसमान में एक हफ्ते से छाया धूल का गुबार भी छंटने से लोगों ने राहत की सांस ली। बरसात के बाद ठंडी हवा चलने से लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली। वहीं गर्मी से मुरझाई नरमा कपास की फसलों में भी रौनक लौट आई है। बारिश से बाजार में कीचड़ पसर गया। साथ ही बारिश से गांव की गलियां और पानी नहर निकासी की नालियां भी साफ हो गई। आसमान में घने बादल छाए हुए हैं और बरसात होने की आशंका अभी भी बनी हुई है। तो वहीं जानकारी के अनुसार हनुमानगढ़ पूरे जिले भर में बूंदाबांदी से माहौल जो है खुशनुमा हो चुका है। राजस्थान से जुड़ी हर खबर सबसे पहले प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल रिपोर्ट एक्सक्लूसिव और पाएं राजस्थान की हर छोटी बड़ी हलचल बस एक क्लिक में सीधे आपके